बारिश से ज्यादा असर होता है यादों में। लोग अक्सर भीग जाते हैं बंद कमरों में। खुश रहने का एक तरीका यह भी है कि वहाँ जाने से बचिए जहाँ हमारे दर्द बसते हैं। जिंदगी में कौन आता है ये महत्वपूर्ण नहीं है, आखिर तक कौन रहता है ये महत्वपूर्ण है।